अटलांटिस 2 लेन टी एंड कॉफी वेंडिंग मशीन अब ऑफिस, कैफे, दुकान और छोटे मोटे बिजनेस के लिए सबसे बेहतरीन मशीन। एक ही बटन पर गर्मा गर्म चाय और कॉफी कुछ ही सेकंड्स में। मुख्य फीचर्स: 2 लेन मशीन, चाय और कॉफी दोनों ऑप्शन, फास्ट डिस्पेंसिंग, 2 से 5 कप प्रति मिनट, 3 लीटर हॉट टैंक क्षमता, आसान इस्तेमाल और मेंटेनेंस, स्टाइलिश और मजबूत बॉडी, अटलांटिस ब्रांड। होम सर्विस सेंटर सपोर्ट। मार्केट प्राइस T19,500, ऑफर प्राइस सिर्फ $13,500, पूरे भारत में फ्री डिलीवरी। विजिट coffeewallah.co.in।